मीरपुर आजाद कश्मीर में तेज हवाओं के साथ बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। नदी नालों में तुगयानी, बारिश और आंधी के बायस झेलम में दरख्त और बिजली की तारें टूट गई। मीरपुर आजाद कश्मीर तेज हवाओं के साथ बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। बारिश से नदी नालों में तुगयानी, शहरी गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। ड्राइवर हजरात गाड़ी पहाड़ी इलाके में एहतियात से चलाएं। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर यासिर रियाज। झेलम तेज तूफानी बारिश और आंधी के बायस दरख्त, बिजली की तारें टूट गई। बिजली की सप्लाई मुअत्तल। झेलम शहर और GT रोड के करीब ऊंची इमारतों पर तशहीर के लिए नस्ब। बिल बोर्ड बारिश के दौरान तेज आंधी ने उखाड़ फेंके। ज्यादा GT रोड और हेड ब्रिज पर बिल बोर्ड गिरने से पुल पर नस्ब। पुल और अतराफ में लगी लोहे की हिफाजती चादरें टूट गई। ट्रैफिक की रवानी मुतासर।